ये लड़की हिप्पो को तरबूज खिलाना चाहती थी। जैसे ही उसकी गाड़ी रुकी, लड़की ने ध्यान से निशाना लगाया और तरबूज फेंका, मगर बदकिस्मती से वो हिप्पो के मुंह की जगह उसकी नाक पर लगा और फिसलकर सीधा पानी में जा गिरा। ये देखकर लड़की को बहुत अफसोस हुआ, इसीलिए अगले ही दिन वो एक और तरबूज लेकर वापस आई। इस बार तरबूज सीधा हिप्पो के मुंह में गया, लेकिन जैसे ही उसने काटने की कोशिश की, वो भी फिसलकर पानी में जा गिरा। पर लड़की ने हिम्मत नहीं हारी, उसने तुरंत एक और तरबूज लिया और इस बार बिल्कुल पास जाकर सीधा हिप्पो के मुंह में रख दिया और आखिरकार हिप्पो खुशी खुशी अपना तरबूज